बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हफ्ता 13 दिसंबर के रोज़ मुल्क भर में मौसम कैसा रहेगा? बाकी चंद घंटे फिर तैयार रहो, बारिशों का नया सिलसिला पहुंचने वाला है। बारिशें, बर्फबारी, तेज़ ठंडी हवाएं, शदीद सर्दी, कहाँ पर, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाजिर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो आज हफ्ता के रोज़ मुल्क भर के अक्सर इलाकों में मौसम खुश्क सर्द, जबकि बाकी इलाकों में मौसम अबरालूद रहने के साथ हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी का इम्कान। आज दिन भर बाली खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान में बादलों का गुजरने का सिलसिला जारी रहेगा। अलबत्ता पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा भर में दिन के वक्त धूप की शिद्दत तेज़ देखने को मिलेगी और हल्के फुल्के बादलों की आंख मचोली जारी रहेगी। मगरबी बारिश बरसाने वाली हवाएं आज देर रात से या फिर कल 14 दिसंबर से मुल्क में दाखिल होंगे, जिसके बाद सिलसिले का आगाज़ बलूचिस्तान के बाली इलाकों से होगा, जो कि 2 रोज़ तक लगातार बारिशों और पहाड़ों पर बर्फबारी का सबब बनता रहेगा। 14 दिसंबर से 15 दिसंबर तक बाली बलूचिस्तान में कोयटिया, चमन, पशीन, ज़ियारत, नौशकी, मुस्लिम बाग, किला सिफिल्ला, खैबर पख्तूनख्वा में फाटा, वाना, वज़ीरिस्तान, मकीन, मीरानी शाह, पाराचिनार, थल, दीर, चित्राल, दुरूश, कालाम, मालम जब्बा, मंदियान, मालाकंड, तंगीब, चारबाग, गिलगित, अस्तौर, इसकर्दू, हज़ारा हुंजा, नारान, कागान, चिल्लास और कश्मीर के पहाड़ों पर भी बारिश और बर्फबारी के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि पंजाब के वस्ती, मशरकी, जनूबी हिस्सों, बलूचिस्तान के मगरबी इलाकों में धुंध की शिद्दत बढ़ने की तवक्को है। मज़ीद वही होगा जो अल्लाह ताला चाहेगा। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।